शुभ सुनो। क्या कर रहे हो? खांसी हो रहा था तो चेरी कॉफ लूंगा। कौन सा चेरी कॉफ? चेरी कॉफ तो चेरी कॉफ होता है, इसमें कौन सा चेरी कॉफ क्या होता है? नहीं, आओ मैं समझाती हूँ। पहले समझते हैं, कफ दो टाइप के होते हैं, ड्राई कफ एंड वेट कफ। ड्राई कफ में बलगम बनता नहीं है एंड वेट कफ में बलगम निकलता है। ड्राई कफ में हम देते हैं चेरी कॉफ, एस्कोरिल डी, एलेक्स, जिसमें डी होता है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन एंड इसके साथ होता है क्लोरफेनेरामिन एंड फिनाइलेफ्रिन, जो कि काम करता है कफ, रनी नोज, सर्दी एंड नेजल ब्लॉक को क्लियर करने में। वेट कफ में हम देते हैं एस्कोरिल एलएस, चेरी कॉफ एलएस एंड ग्रिलिंगटस एलएस, जिसमें कि एलएस होता है लिवोसैल्ब्यूटामॉल। इसके साथ साथ होता है एम्ब्रोक्सोल एंड गुआनिफेनिसिन, जो कि हेल्प करता है कफ को पतला करने में ताकि वो आराम से निकल सके एंड अच्छे से सांस लेने में।